हेलो गाइस वेलकम टू माय चैनल। तो सांग मैंने जमीक देखिपे मो पाखे गोटे पार्सल अच्छी जोटा कि मुझे फ्लिपकार्ट आनी से गोटे अच्छी आपणकर बोटी अच्छी जोटा कि निआ लगे सेटा चलो। तो चलते आम से खोलिकी टेस्टिंग कर आपको देखी। तो जमी देखिपे दुईट बोट गोटे कला गोटे नाला बोट आप देखिपे डिजाइन किसी ये अच्छी बहुत क्यूट भी देखा बोटटा। मात्र दाम बेसी नुह मात्र 204 टंका। आमती देखिए गोटे चामच अच्छी गोटे सूता अच्छे गोटे ड्रप अच्छी। तो यहाँ मुझे डिस्क्रिप्शन लिंक देवी आप चाहिए मगै पारे ना ये करेंगे। तो जब वीडियोटी भल लगे मुझे वीडियोटा बनई तो निश्चित मो चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पूरा देखिए। तो चलो टेस्टिंग। तो जमी देखिए ये पानी रेडी कर देती आठ मो पाखे से चामचटा अच्छी से बत्तीटा गोटे तेल बुड़े देती से बत्ती निआ लगे कि आम पानी छाड़ा। तो देखा आमर बोटी किभली भाव में कम करुँच। तो जमी देखिए मुझे निआ लगे देती बोटी एवं आमर चल आरंभ होनी कि क्षण बोटी आमर चल आरंभ हो। तो आपण मैंने देखु प्लीज मो चैनल को सब्सक्राइब करूँ मो चैनल को सब्सक्राइब करूँ सपोर्ट करूँ 100 सब्सक्राइबर कर दिंतु। मुझे जब वीडियो आपको पसंद हुए ताल कमेंट करूँ प्लीज़। तो देखो आमर बोट चल आरंभ हो गला। अमेजिंग यार। ठीक है मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना प्लीज। देख सकते हो कैसे स्टार्ट होके अभी स्टार्ट होके चल रहा है। बहुत मज़ा आ रहा है देखने में। रही है सच में स्टार्ट हो गया बोट। कैसा आवाज़ आ रहा है देख सकते हैं। इसका आवाज़ आप देख सकते हो। पूरा स्टार्ट हो गया है। जैसे इंजन स्टार्ट होता है वैसे ही चलता है। अच्छे से स्टार्ट हो गया। चलो देख सकते हो। अभी पानी में छोड़ूंगा स्टार्ट हो जाएगा।